सो गाइस आज हमारे पास आया हुआ है ये ऑनर का मोबाइल फ़ोन जिसकी की बैटरी फूल गई है। और ये है ऑनर 8 लाइट। इसकी जो बैटरी है ये देखिए आप बिल्कुल पूरी तरह से ख़राब हो चुकी है। अभी इसके अंदर हम नई बैटरी रिप्लेस करेंगे, जो कि अभी मैं दिखाता हूँ कौन सी बैटरी इसके अंदर हम लगाने वाले हैं। इसके अंदर ये नई बैटरी हमने मंगाई है और यही बैटरी इसके अंदर हम रिप्लेस करने वाले हैं। ये देखते हैं। सो गाइस कैसे हमने ये बैटरी रिप्लेस की है वो सारा वीडियो जो है आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा। पूरा वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो आप पूरा देख सकते हैं कैसे हमने बैटरी को रिप्लेस किया है।